सो हेलो एवरीवन, मैंने कुछ घंटे पहले एक पोस्ट डाली थी जिसमें मैंने बोला था कि आज मैं एक लॉन्ग वीडियो डालूंगा। तो या मैं वापस आ चुका हूँ। हेलो एवरीवन, व्हाट्स अप। और अगर आप अच्छे हो तो कमेंट में बताओ, और अगर आप अच्छे नहीं हो तो अरे यार, इसके आगे तो मैंने स्क्रिप्टिंग लिखी। तो आज हम ड्रॉ करने वाले हैं हायाटो सुओ को फ्रॉम विंड ब्रेकर। तो बिना देरी ना करते हुए शुरू करते हैं। तो मैंने हायाटो सुओ को पहले ही ड्रॉ कर लिया था। अब तुम सोच रहे होगे कि मैंने रिकॉर्ड करते हुए क्यों नहीं दिखाया। तो वो मैंने इसलिए नहीं दिखाया क्योंकि मैं एक ही फ़ोन से रेफरेंस ढूंढता हूँ, एक ही फ़ोन से एडिटिंग करता हूँ और एक ही फ़ोन से हर चीज़ करता हूँ। तो मेरे लिए पॉसिबल नहीं था कि मैं रिकॉर्डिंग करते टाइम भी ड्रॉ करके दिखा सकूँ, इसलिए मैंने पहले ही ड्रॉ करके रख लिया। तो चलो ज़्यादा बकबक ना करते हुए आउटलाइन करते हैं। तो आउटलाइन इज कंप्लीट। अब चलो इसमें कलर करते हैं। तो गाइस, एक दिक्कत होगी, मेरे को अर्जेंटली कहीं बाहर जाना है और इसमें मेरे को कलर करना था, बट अब मैं इसमें शेडिंग कर रहा हूँ ताकि जल्दी काम ख़त्म हो जाए, क्योंकि अब मेरे को बाहर भी जाना है यार। तो सॉरी, माफ़ करना। Inside my corner, yeah. When it gets cold and dark, you make it warmer. 'Cause you are on my mind, all of my days and every single night. There ain't no way to get you off my mind. Without you, I just can't breathe. You never get away from you. On my mind, all of my days and every single night. There ain't no way to get you off my mind. Without you, I just can't breathe. You never get away from me. 'Cause you are on my mind. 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 इतना बना दिया है और इसमें चलो और शेडिंग करते हैं ताकि ये और ज़्यादा अच्छा लगे। लेकिन अभी भी बहुत बढ़िया लग रहा है। वाह, खुद की तारीफ खुद ही क्यों नहीं कर रहा। You've been there from the start. Inside my corner. When it gets cold and dark, you make it warmer. 'Cause you are on my mind, all of my days and every single night. There ain't no way to get you off my mind. Without you, I just can't breathe. You'll never get away from me. तो ड्राइंग बन चुकी है। चलो अब देखते फाइनल रिजल्ट। तो लेट्स गो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, और मैं मिलूंगा तुमसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय। और नेक्स्ट कैरेक्टर क्या ड्रॉ करना है ये भी बता देना, और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। सो बाय बाय।